फ्रेंड्स वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको करने वाला हूं। दोस्तों मैंने एक वीडियो अपलोड की थी व्हाट्सएप कॉलिंग प्रॉब्लम को रिलेटेड। उसके बाद काफ़ी सारे दोस्तों के कमेंट आ रहे थे कि वो जब व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल या फिर वॉइस कॉल करते हैं आवाज़ क्लियर नहीं आती, डबल आवाज़ आती है। दोस्तों इन सभी कारण का आपको मैं सोल्यूशन बताऊँगा और आपको सेटिंग बताऊंगा जिनको आपको अच्छे से कर लेना है। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम जो 100% सॉल्व हो जाएगी। वीडियो को एंड तक देखोगे तभी आपको सब कुछ समझाएगा। बिना देर के अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टेप बाय स्टेप आपको सभी सेटिंग को अच्छे से कर लेना है। सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना है। जहाँ पे मोर कनेक्शन सेटिंग पे क्लिक करना है, मोबाइल नेटवर्क पे क्लिक करना है। जहाँ पे आपको चेक करना है बोल्ट कॉल आपका इनेबल है, अगर ये ऑफ है तो इसको ऑन कर देना है, ठीक है। इसी की वजह से भी जो हमें प्रॉब्लम देखने को मिलती है। उसके बाद आपको थोड़ा सा बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। जहाँ पे आपको व्हाट्सएप पे क्लिक करना है। जहाँ पे आपको परमिशन का एक ऑप्शन दिखेगा, जहाँ पे आपको क्लिक करना है। अगर जहाँ पे आपके परमिशन ऑफ है इन सभी को आपको ऑन कर देना है, ठीक है। एक भी ऑफ नहीं होनी चाहिए। इतनी सेटिंग आपको कर लेनी है। उसके बाद आपको बैक आना है, व्हाट्सएप को ओपन करना है। व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको 3 डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सेटिंग पे क्लिक करना है। और जहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टोरेज एंड डेटा का, जहाँ पे आपको क्लिक करना है। जहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यूज लेस डेटा फॉर कॉल्स, अगर आपका जो ऑन है इसको आपको ऑफ कर देना है, क्योंकि इसी की वजह से भी हमें जो प्रॉब्लम देखने को मिलती है। उसके बाद आपको पूरा बैक आ जाना है इसको ऑफ करके, ठीक है। दोस्तों व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल या फिर वीडियो कॉल पे आवाज़ क्लियर नहीं आने का सबसे बड़ा कारण नेटवर्क का भी होता है। इसलिए मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप जब भी व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल या फिर वॉइस कॉल करो तो अपने मोबाइल से सभी रिसेंट एप्लीकेशन को ऐसे करके हटा दो, क्योंकि इससे आपको फ़ायदा क्या होने वाला है। जब भी आप व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल या फिर वॉइस कॉल करोगे आपके मोबाइल का सारा जो नेटवर्क है आपकी कॉलिंग पर ही, व्हाट्सएप कॉलिंग पर ही लगेगा, जिससे आप अच्छे तरीके से व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल या फिर वॉइस कॉल कर पाओगे, ठीक है। ये सेटिंग भी आप जरूर करें। दोस्तों व्हाट्सएप पर कॉल करते समय अगर बीच में कहीं आपकी आवाज़ अड़कती है या फिर डबल आवाज़ हो जाती है तो आपको करना क्या है, जिस पर्सन के साथ आप बात कर रहे हो उसको आपको बोलना है कि जहाँ पे एक म्यूट का ऑप्शन दिखता है, जहाँ पे 2 सेकंड के लिए म्यूट वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। इससे होगा क्या, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर बीच में आवाज़ अटक रही है या फिर डबल आवाज़ आ रही है तो ये इसको ऑन करने से 2 सेकंड के बाद ऑफ करोगे, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। ये भी आप चेक जरूर करें, ये भी आप ट्राई जरूर करें। दोस्तों व्हाट्सएप को टाइम टू टाइम अपडेट करना भी बहुत ज़रूरी होता है। आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है, व्हाट्सएप को सर्च करना है। अगर जहां पे अपडेट का ऑप्शन आ रहा है तो जल्दी से जल्दी इसको अपडेट कर लेना है। इसी की वजह से भी प्रॉब्लम हो सकती है। काफ़ी सारे कारण होते हैं, ठीक है। सभी के मोबाइल में एक ही प्रॉब्लम नहीं हो सकती। इसलिए दोस्तों जो ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ आप सभी ट्रिक ट्राई करें, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल या फिर वीडियो कॉल में आवाज़ नहीं क्लियर आने का ये भी कारण हो सकता है कि आपने अगर हेडफोन यूज़ कर रहे हो और दूसरे पर्सन ने हेडफोन नहीं लगाए हुए, स्पीकर पे है उसका फ़ोन, तो इससे भी हमें ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। आप इसमें भी सुधार कर सकते हो, इससे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों कुछ यही रीज़न है जो मैंने आपको बता दिए और सोल्यूशन भी बता दिए हैं। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आईडी का लिंक भी दिया गया है। थैंक यू।